यार मैं जैसे ही एनिमल हाउस में जाता हूँ ना तो ये फार्मी मुर्गा जल्दी से मेरे पास आ जाता है। खैर यार मैं जैसे ही यहाँ पर आया था ना तो यहाँ पर जो कबूतरी थी वो अपने नेस्ट पे इस तरह बैठी हुई थी, या तो इसने एग दिया है या तो एग को इंक्यूबेट कर रही है। तो मुझे थोड़ा सा शक हुआ था, तो मैंने कहा चलो यार इसको साइड पे करके देखते हैं, लेकिन ये साइड पे हुई ही नहीं। उसके बाद मैं इसका दाना लेने के लिए चला गया, दाना लाकर ना मैंने इनकी केज में जो दाने वाली कोली थी इसमें इस दाने को डाल दिया। उसके बाद मैंने इनकी केज से पानी वाली कोली को निकाल लिया और फिर इनकी केज के दरवाजे को मैंने बंद कर दिया। इसके बाद मुर्गे को थोड़ा सा तंग किया, इतने में कबूतरी भी आ गई दाना खाने। बाकी यार इनके ना केज में अंडा पड़ा हुआ था।